वैक्सीनेशन से वाबस्ता अक्सर बहुत सारी गलत मालूम होती हैं और ये हालिया बरसों में ज्यादा आम हो गया है गलत मालूम आसानी से फैलती हैं और उनसे इस सूरत में नुकसान पहुंच सकता है जब लोग ये बताने से कासिर आया ये मालूम तस्दीक शुदा है या नहीं बाज़त ये बताना आसान नहीं होता कि कोई चीज गलत मालूम पर बनी है या नहीं लेकिन आमतौर पर गलत मालूम से मुराद ऐसी मालूम है जो गलत या झूठी हो और जो गलती से या हादसाती तौर पर बनाई या फैलाई गई हो इससे मुआरे और उसके लोगों को काफी नुकसान पहुंच सकता है इंटरनेट तक आसान पहुंच के साथ कोई भी शख्स मालूम शायद कर सकता है जो तकरीबन हर कोई देख सकता है अगरचा ये मुस्बत तजुर्बा हो सकता है लेकिन इसका मतलब ये भी है कि गलत और नुकसानदेह मालूम तेजी से फैल सकती है ये समझना जरूरी है कि ऑनलाइन मौजूद तमाम मालूम तस्दीक शुदा नहीं होती है बाजत ये जानना मुश्किल हो सकता है की क्या चीज काबिल एतमाद है और क्या नहीं आपको सोशल मीडिया पर, मीम्स पर, वेबसाइट्स पर वीडियोस में या इशातों में जैसे आपके लेटर बॉक्स में मौसूल होने वाले पैम्पलेट्स में गलत मालूम मिल सकती है ये नुकसान का सबब बन सकता है क्यूँकी लोग इन गलत मालूम के बुनियाद पर अहम फैसले कर सकते हैं जो उन्होंने पढ़ी या देखी हैं। मिसाल के तौर पर ये लोगों को महफूज तभी इलाज हासिल करने से रोक सकती है जिससे वह ज्यादा खतरे के जिद में आ सकते हैं मालूम को वक्त लेकर और गौर करते हुए पढ़ें, खास तौर पर सेहत के बारे में मालूम अगर आपको ये यकीन ना हो की मवाद काबिल एतम है तो उसे शेयर ना करें ये जानना जरूरी है कि आप काबिल एतम के लिए कहाँ जा सकते हैं आउटिया रोआ न्यूजीलैंड में आप सेहत की देखभाल के मुतालिक दुरुस्त और काबिल एतम करने के लिए ये जराए देख सकते हैं हेल्थ न्यूजीलैंड सेहत इम्यूनाइजेशन एडवाइजरी मर्कज या अपना डॉक्टर नर्स वैक्सीनेटर या फार्मासिस्ट आप नुकसानदेह मवाद जैसे ऑनलाइन मौजूद गलत मालूम की भी इतला दे सकते हैं ऐसा करने के लिए नेट सेफ की वेबसाइट नेट सेफ डॉट ओ आर जी डॉट एन जेड पर जाए नेट सेफ न्यूजीलैंड की एक आजाद गैर मुनाफे बख्श हिफाजत पर तवज्जो मरकूज है अगर आपको सेहत से ऐसी कोई तश्श है या आप ऑटिया रोआ न्यूजीलैंड में दस्तियाब सेहत की खिदमत के बारे में मजीद मालूमात चाहते हैं तो अपने डॉक्टर नर्स या फार्मासिस्ट से बात करें आप मजीद मालूमात के लिए हेल्थ लाइन को भी जीरो एट डबल जीरो 611 -116 पर एक मुफ्त कॉल कर सकते हैं हमारी कसर या एथनिक कम्युनिटीज के लिए सबसे अहम चीजों में सेहत और तंदुरुस्ती भी शामिल है 2022 में हमने मुल्क भर में सेहत की इवेंट्स का एक सिलसिला चलाया था और आपने हमें बताया था कि आप ऑटिया रोवा न्यूजीलैंड में दस्तियाब सेहत की खिदमात के बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं लिहाजा हमने वीडियोस की एक सीरीज बनाने के लिए ते फातुओरा के साथ शिरकत दारी की है ताकि लोगों को यह समझने में मदद दी जा सके कि खसरा क्या है वायरस की अलामत क्या है और अपने आप की हिफाजत कैसे की जाए